स्टार्ट। आज हम आप लोगों को पानी की जहाज बनाना सिखाएंगे, वो भी कागज़ की। आप देख सकते हैं कि ये जहाज हूबहू एकदम असली जहाज लगती है जो नदियों में चलती हैं। तो आइए देखते हैं इसे बनाने का तरीका। सबसे पहले आप एक रेक्टेंगल शेप का यानी कि आयताकार कागज़ ले लीजिए जिसकी लंबाई बराबर हो, चौड़ाई। सबसे पहले हम इस कागज़ का सेंटर निकालेंगे। इसके लिए हमें इसको ऐसे हल्का सा मोड़ लेना है, फिर इसको एक निशान के तौर पे फिर वापस कर देना है। आप देख सकते हैं कि मिडिल आ गया है। उसके बाद इस साइड को हम आधा यहाँ तक फोल्ड करेंगे और सेम इस साइड से भी आधा फोल्ड करेंगे, इस तरह से देख सकते हैं। उसके बाद हम ऊपर से ऐसे इसको इतना मोड़ना है और ऊपर ध्यान रखिएगा कि एकदम सेंटर में रहे और सेम लेफ़्ट साइड से करिए, कोई दिक्कत नहीं। कागज़ ये बड़ा हो गया, छोटा हो गया, उससे मतलब नहीं। साइड भी करना है उसके अपोजिट, दोनों तरफ। ठीक है, हो गया। उसके बाद फिर इसको दोबारा ऐसे करना है। देखिए ध्यान से, यही सेम पोजीशन आपको सेम चीज इस तरफ भी करनी है। इतना करने के बाद आप इस बीच वाले को यहाँ से ऐसे सेंटर तक मोड़ दीजिए अच्छे से। फिर सेम उसके सामने वाले को भी सेंटर तक मोड़ दीजिए अच्छे से। उसके बाद आप देखेंगे कि आप लोग देखेंगे कि इसको ऐसे बीच से इसको ऐसे खोलना है। खोलने के बाद आप ऐसे इसको मोड़ेंगे और यहाँ पे एक उंगली ऐसे रखेंगे, एक उंगली ऐसे, और इसको पलट देंगे पूरी नाव। और ये नाव तैयार हो गई। अगर आप चाहते हैं कि इसको और ऐसी थोड़ा लुक दें हट वाला, तो एक पतला सा कागज़ ले लीजिए ऐसे, बस साइज़ के हिसाब से ऐसे यहाँ फंसा दीजिए, फिर मोड़ के दूसरी तरफ फंसा दीजिए। छोटा सा कागज़ ले लीजिए, हम बड़ा लिए हैं, हटनुमा बीच में हो जाएगा तो और अच्छी लगेगी। पूरी कश्ती, लकड़ी की कश्ती। तो यह है तरीका इस नाव को बनाने का। थैंक्स।